संडे के दिन क्रिकेट मैच होता हमारा, मतलब मैं खेलता था उधर। क्या देख लिया अंधेरे में? मैं इसलिए मना करता हूँ कपल को ये वाली सीट लेने के लिए। क्या दीदी ऐसी आवाज है क्यों? क्या शो आगे चल रहा, सब पीछे देखने का ऐसी आवाज। क्या दीदी क्या देख लिया? नहीं कुछ हुआ है, हमने सबने सुना है अभी। हंसते हंसते निकल गया आवाज। हंसते हंसते निकल गया। बहन जो बड़ी खराब फैंटेसी है कि भाई आज हंसते हंसते निकाल दूंगा।